आज ये चूज़ा शायद कबूतर का ये ऊपर से इस पेड़ पे ऊपर कहीं इसका घोंसला होगा, ये नीचे वाला नहीं है, गिर गया। सुबह वहाँ पड़ा मिला तो इसको थोड़ा कुछ पत्तों का नीचे इसका बेड टाइप बना के और पानी इसको पिलाया था, सुबह से रखा है और एक बिस्किट ये गीला करके रखा है। लेकिन अभी तक इसकी माँ ने शायद इसको नहीं देखा है। तो अब क्या करना चाहिए ये आप प्लीज़ आपसे मुझे गाइड करें। गर्मी काफ़ी है, डरा हुआ है, अकेला है। क्या मुझे इसको अंदर ले जाना चाहिए